दे, एक और कप चाय देना। हाँ ओ एक काम कर, एक कप क्यों, पूरी बाल्टी भर के चाय लेकर आ। भाई तू चाय से ही नहा ले। आइडिया अच्छा है बापूजी। ऐसे टम्बलर से नहाते नहाते जितना मर्जी उतना चाय पी सकते हैं। और वो साबुन की जगह पे बिस्किट का इस्तेमाल करने का, मतलब ऐसा घिसने का नहीं, सीधा ऐसा खाने का। चाय पियो बिस्किट खाओ, चाय पियो बिस्किट खाओ। मजाक मजाक कर रहा हूँ बापूजी। ये मजाक पड़ी, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। अब देखो तब एक कप और चाय लेना, एक कप और चाय लेना। मैं इतनी चाय पीता है तो पता नहीं दुकान में कितनी चाय पीता होगा। बंद कर दे तेरा चाय पीना। और गांधी जी बंद, गांधी जी, गांधी जी की तरह बकरी का दूध पीना शुरू कर दे, सेहत के लिए अच्छा होगा। अब देखो जब चाय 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 लो कहीं लो।